फिलहाल तो यूं है कि कुछ कर नहीं सकते, तेरे बिन ही मरना होगा, साथ मर नहीं सकते। सूखे से पत्ते हैं एक टहनी पे लगे, किस्मत तो देखो कि झड़ नहीं सकते। फिलहाल तो यूं है कि कुछ कर नहीं सकते। ओ कुछ ऐसा कर कमाल के तेरा हो जाऊं, मैं किसी और का हूं फिलहाल, मैं किसी और